Guys, I am very, very excited because Arsalan Ash has selected one of the participants who is coming from Gujranwala and he's ARC right here with us, Abdul Rahman. Abdul Rahman Chima, so you tell me, kaisa feel kar rahe hain aap? You've been selected as one of the lucky winners for his team, for Team Ashes. Kya feel kar rahe hain aap? Kaisi emotions hain? Ye alfaaz mein bayan nahi kar sakta ki main kitna khush hoon ki ye ek sa mera dream bhi tha ki main Arsalan ke sath practice kar sakun, kyunki jab ye Evo jeeta tha na, tab main bahut inspire hua tha isse. और जिससे आप इंस्पायर हो, अगर आप उसके साथ ट्रेनिंग कर रहे हो, उसके साथ गेम खेल रहे हो, तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है. तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैं उसके साथ गेम खेल रहा हूँ. ग्रेट ग्रेट ग्रेट. सो ऑडियंस को बताएं, कितने साल आपने मेहनत की है टू बी एट दिस प्लेस एंड टू बी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड टेकन चैंपियंस टीम टुडे? मैं तो कह रहा हूँ 5-6 साल से गेम खेल रहा हूँ. तो मैं कंसिस्टेंट रहा था, मैं गेम खेलता रहा, प्रैक्टिस करता रहा, लेकिन तब हमें ये नहीं था पता कि हम कुछ अचीव कर सकते हैं. लेकिन जैसे ही Arsalan Evo जीता था तो फिर हमें पता चला कि हम गेम से कुछ अचीव कर सकते हैं. तो मैंने और ज़्यादा मेहनत शुरू कर दी और उस मेहनत का नतीजा कि आज मैं Arsalan के साथ टीम हूँ. सो अपनी जर्नी को अगर आप थोड़ा सा हमें बताएं, कैसा रहा आपका फ्रॉम व्हेन यू स्टार्टेड प्लेइंग और आज? काफ़ी मुश्किल था शुरू में, क्योंकि कोई सपोर्ट नहीं था करता, ना घर वाले सपोर्ट करते थे ना कोई, और ऊपर से मैं बैकवर्ड इलाके से था, तो वहाँ पे इतना गेमिंग का सीन ही था टेकन का. तो मुझे तकरीबन 30 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था प्रैक्टिस के लिए, तो वो फिर काफ़ी टफ था मेरे लिए, काफ़ी मुश्किल था कि मैं उधर जाके रोज़ प्रैक्टिस करूँ, आना जाना. Guys, we don't drive 30 kilometers for our office or universities as well, but he traveled 30 kilometers every day to play Tekken. So I think that's great. अच्छा मुझे बताएं, अब आप उस स्टेज से एक स्टेज आगे आ गए हैं, अब आपके एम्स एंड गोल्स क्या हैं? अब मेरा एम है कि मैं पाकिस्तान का एज अ बेस्ट प्लेयर मैं बनूं. So that means you are aiming to also beat Arsalan. Wow guys, Arsalan must be somewhere here listening to this and maybe we'll ask him what he thinks about this. Aur main ye chahta hu ki Tekken World Tour ek unka chalta hai, Tekken walon ka tournament bhi, to main uska final jeetu, ye mera dream hai. That's great. You should always have high goals so that hum khud effort kare aur kuch achieve kare. Iske alawa mujhe ye bataye ki aapka jo ab next tournament aayega, very next tournament or the game that you play, usme kaun sa character choose karne lage aap? Main usme Eliza hi khelunga. Eliza uske sath Miguel bhi khelunga. Acha, ye dono character main try karunga. Theek hai, so that's your plan. Iske alawa mujhe bataye ki apne audience ko kya kehna chahenge, all the boys watching you right now, all the people who are currently playing Tekken at their homes, what is your message for them? Main ye kehna chahta hu ki aap hard work kare, aapko mehnat ka phal zarur milega, aur ye tournament aa rahe hain, aap tournament mein hissa le aur apna talent show kare, to aap bhi team Ashes ka hissa ban sakte hain. So guys, as I conclude my introduction of ARC today, there is one very big announcement for all the Tekken lovers. Our tournament, the Dark Wave, its registrations are open. It's an open call for everybody and anybody who'd want to be part of it from Pakistan. And this is your chance to be a Tekken player getting to participate in international contests after you show your talent here. So do not forget to land to the link given in the description and be part of the Dark Wave tournament. The second lucky winner who is going to be part of Team Ashes, we have with us Daud Sikandar from Faisalabad. Let's go and find out how is he feeling about this. Daud, mujhe bataye kitna excited feel kar rahe hain, what are you feeling like right now? Main bahut zyada excited feel kar raha hu ke जब मेरी पहली गर्लफ्रेंड मुझे मिली थी तब भी मैं इतना एक्साइटेड नहीं हुआ था जैसे कि अब हुआ. वाओ गाइस, दैट इज अमेजिंग, दैट्स सम रियल एक्साइटमेंट आई मस्ट से. तो मुझे ये बताएं कितने अरसे से आप खेल रहे हो टेकन, हाउ फॉर हाउ लॉन्ग हैव यू बीन ऑन द बोर्ड? मुझे तकरीबन 12 साल हो गए टेकन खेलते हुए. तो 12 इयर्स, दैट्स अ लॉट ऑफ टाइम. ये तकरीबन टेकन 6 से शुरू हुआ,
और अरसलान वगैरह फैसलाबाद आया करते थे हमारे साथ, मतलब खेला करते थे, तो मैं इससे देखता था कि यार वाह कि इस बंदे का माइंड किस तरह का है कि ये अकेला आता है पूरे फैसलाबाद को बीट करके चला जाता है। तो मैंने अपने दिल में एक चीज़ बात ठान ली थी कि मैंने इस बंदे को बीट करना है क्योंकि ये अकेला आगे फैसलाबाद को बीट कर देता है। So that was your motivation and now you're part of his team. And I think that's great because even when you're part of the same team, the only way you can get better and better at it is also giving each other competition. So I think that's very, very healthy. अच्छा, so मुझे आप बताएं कि अब आपकी further goals क्या हैं? मैं जिस तरह के हर किसी player का जो टेकन खेलता है उसका एक ख्वाब होता है कि वो out of country जाके खेले, TWT खेले और डोजो वगैरह होते हैं वो खेले, वैसे ही मेरा भी यही है कि मैं भी बाहर जाके खेलूँगा, TWT खेलूँगा और विन करूँगा। और मैं ये चाहता हूँ कि अलीसा के नाम से दाऊद को जाना जाए। Okay, what is with all of you guys? Everybody wants to take Alisa. Alisa is she the team Ash's favorite character? No, Alisa बस मेरी favorite है और किसी की भी नहीं, ये सब उसे बड़ा boring कहते हैं। अच्छा। वो poker है, मतलब poker के निकल जाती है, side step उसका सबसे अच्छा है, back dash अच्छी है। तो मैं शुरू से ही इस तरह के cricket खेलता रहा हूँ जो मतलब poking हो, छोटी छोटी टीम हमारे low frame। अच्छा, great. So I think I haven't asked you कि आपकी फैमिली का रिएक्शन क्या था पिछले 12 साल से अगर आप टेकन खेल रहे हो तो, यू नो हाउ आर पेरेंट्स आर लाइक खेलता रहता, लाइक ऑल द टाइम प्लेइंग खेलता रहता है, वो डिड यू गो थ्रू दैट पीरियड ऑफ टाइम और वॉज यू एवरीबडी अराउंड यू गुड विद इट? मैं बस खेलता नहीं रहता था, मैं टेक्सटाइल डिज़ाइनर भी हूँ, मैं ये करता था। Great. तो सुबह 9 बजे उठ के मैं ऑफिस जाता था, ऑफिस जाने के बाद 5-6 बजे उधर से छुट्टी करके फिर मैं 8 बजे गेम्स में जाता था, ये मेरा रेगुलर का काम था। तो 11-12 बजे जब वापस आना तब थोड़ी सी डांट पड़ती थी, घर वाले कहते थे गेम नहीं खेलनी तुम, अच्छा। अपनी हेल्थ के बारे में सोचो, पर मेरा जुनून था, मेरा पैशन था, मैंने सोचा था कि मैंने इसको लेके आगे बढ़ना है। तो जैसे ही अरसलान ने ईवो विन किया, जापान ईवो, तो मैं ही नहीं पूरे पाकिस्तान के जो प्लेयर्स हैं उनके दिल में एक चीज़ जागी कि यार अगर ये विन कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं, हमें भी रिस्क लेना चाहिए। आज वही इसकी वजह से ही है कि मैंने इतना बड़ा स्टेप लिया है, अपनी जॉब छोड़ी है और इधर आया। वाओ गाइस, इतनी मोटिवेशन कि यू आल्सो लाइक जस्ट लीव अ जॉब for a game, I think that's very cool and I'm wishing these boys all the best. But before we go, I also want Daud to tell us his message for all the people watching this episode right now. Main sabse yehi kehna chahta hu ki koi bhi matlab ab ye na samjhe ki Tekken mein future nahi hai, Tekken mein future hai aur Pakistan ke bahut sare logon ko, ladkon ko mil bhi gaya hai, like काफ़ी सारे लोग हैं आप जानते ही हैं। तो मैं चाहता हूं कि जो नेक्स्ट हमारा टूर्नामेंट हो रहा है उसमें पार्टिसिपेट करें और हमें अपना टैलेंट दिखाएं ताकि आप हमारे साथ ट्रेनिंग कर सकें। सो गाइस, दिस इज़ द न्यूज़ फॉर ऑल ऑफ यू। बिफोर आई रैप अप, वी आर ओपनिंग आवर रजिस्ट्रेशन फॉर द अपकमिंग डार्क वेव टूर्नामेंट एंड ऑल द पीपल अराउंड पाकिस्तान कैन ओपनली पार्टिसिपेट, can register in the link given below in the description, and you never know, one day you also become team of part of team Ashes and make your name internationally just like Arsalan did. Hello guys, I am here. You can see how excited I am right now. Why? Because the man himself is here with us today, the man leading team Ashes, Arsalan Ash. So Arsalan, mujhe bataye, you've already selected 2 of your players and what did you go through, kaise kab? To main pehle batana chahta hu ki team Ashes asal mein kya hai aur ye team Ashes ko banane ka maqsad kya tha, background story kya thi. Team Ashes banane ki background story ye thi ki agar main apne aap ko dekhu aaj se 5 साल पहले देखूं तो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी मेरे पास और सारे सोर्सेज नहीं थे मेरे पास कि मैं आरके सेंटर जाना पड़ता था नगर से कितने किलोमीटर दूर और जाके प्रैक्टिस करनी पड़ती, तो इवन कि आरके सेंटर वालों को पैसे देने पड़ते थे, तो हमारे पास इतने पैसे नहीं थे जेब में, घर से पॉकेट मनी थोड़ी मिला करती थी। तो मैं अपने आप को रिलेट करता हूँ दूसरे प्लेयर से पाकिस्तान के साथ, उनके साथ भी सेम सीन है सारा। तो अब जबकि मैं इस स्टेज पर हूँ कि मैं लोगों को सपोर्ट कर सकता हूँ, तो मेन मकसद टीम एशेज का कि टैलेंट को, अभी तो रिलेटेड है टेकन से, टैलेंट को सपोर्ट करना और प्रमोट करना, इसका मेन मकसद है टीम एशेज का। और इस वजह से उन लोगों को सपोर्ट करना जो मेरे ज़्यादा टैलेंटेड हैं और जो आगे जा सकते हैं, जो कि कल को अरसलान बन सकते हैं,
उनको सपोर्ट करना इज द प्राइमरी गोल ऑफ दिस. सो यू आर फैसिलिटेटिंग देम एज you wanted to be facilitated in your younger age, right? That's great, guys. I think that is what is needed in this landscape. Hamare Pakistan ke andar Tekken ke players ko ya e-sports players ko utni promotion and support nahi milta tha, and that is exactly what he is trying to do through his team Ashes. So how difficult was the process, and what exactly was the process of selection of these people? The team Ashes banane ke liye मुझे कुछ प्लेयर सेलेक्ट करने पड़े थे, लाइक इंक्लूडिंग माई सेल्फ. तो पहला तो मैं खुद हूँ, फाउंडर हूँ, और उसके अलावा मैंने देखा कि पहला जो प्लेयर मैंने सेलेक्ट किया है वो दाऊद था, क्योंकि दाऊद के साथ जो मेरा इंटरेक्शन था, दाऊद इज़ फ्रॉम फैसलाबाद. तो फैसलाबाद के अंदर क्योंकि कोई ऐसी गवर्नमेंट बॉडी तो है जो सपोर्ट करी, जो प्रमोट करिए फिलहाल टेकन हुआ ई स्पोर्ट्स को जनरली, तो दाऊद से मेरा इंटरेक्शन बहुत अच्छा था. मैं जाता था तो मैं टफ टाइम मिलता था, टूर्नामेंट की परफॉर्मेंस दाऊद की बहुत अच्छी थी, और दाऊद वाहिद ऐसा प्लेयर था लाहौर, क्योंकि लाहौर एक सीन है पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर काफ़ी टूर्नामेंट्स होते हैं, लाहौर के अंदर बहुत से प्लेयर्स खेलते हैं, तो जो बाहर के शहर वाले हैं उनको वो मौका नहीं मिलता, वो उनको फैसिलिटीज़ नहीं मिलती कि वो हर जगह जाके खेल सकें. तो दाऊद बहुत टैलेंटेड प्लेयर था, तो पहला मेरा मकसद था कि दाऊद को मैं रीच करूँ, उसे मेरी टीम के अंदर लेके आऊँ, क्योंकि ऑब्वियसली जिन्हें काफ़ी टूर्नामेंट खेलता था, अगर जीता नहीं था तो टॉप थ्री टॉप टू टॉप एट में आता. तो फर्स्ट मैन जो प्लेयर सेलेक्ट किया था वो दाऊद था, जो कि टीम एशिस के साथ है, और दूसरा प्लेयर है ARC, ये गुजरांवाला से था. इसको सेलेक्ट करने तक का क्राइटेरिया थोड़ा डिफरेंट था, थोड़ा अलग था. वो ये था कि जब मैंने टीम एशिज में एक बूट कैंप मैंने पहले से पहले बनाया टीम एशिज से पहले कि वो आए यहाँ पे रहें, यहाँ पे खेलें, फ्री में खेलें, और लाइक पूरा ध्यान फ्री में खेलें, तो मतलब पूरा ध्यान उनका गेम की तरफ होना, जॉब की तरफ होना, किसी और की तरफ हो, सिंगल माइंडेडली दे फोकसिंग ऑन द तो ARC आया वहाँ पे, तो ARC बूट कैंप में रहा थोड़े दिन बगैर किसी सैलरी के, बगैर किसी चीज़ के, लाइक ही वांटेड टू बिकम समथिंग, ही वांटेड टू, सो दैट्स ग्रेट, यू आर आल्सो पेइंग दीस पीपल टू प्ले. हाँ, जो कंफर्म जो टीम एशिज के साथ आ गए हैं उनको, लाइक अच्छा. सो यू नो यू हैव ऑलरेडी सिलेक्टेड दाऊद एंड ARC, व्हाट अबाउट अदर पीपल वॉचिंग अस राइट नाउ, कैन दे पार्टिसिपेट? बिल्कुल, उनके लिए एक प्रोसीजर है, उनके लिए प्रोसीजर ये है कि उनको डार्क वेब टूर्नामेंट के अंदर पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, जो कि हर मंथ हुआ करेगा टूर्नामेंट, और उसके अंदर जो टॉप प्लेयर्स, जो टॉप पोजिशन होल्डर्स होंगे, उनको एक मौका दिया जाएगा कि वो हमारे साथ आके बूट कैंप के अंदर रह सकते हैं, और उसके अंदर से जो हम देखेंगे टू मंथ थ्री मंथ के अंदर जो सबसे अच्छा परफॉर्म करेगा प्लेयर. तो इट्स अ परफॉर्मेंस बेस्ड सिलेक्शन. सो अरसलान, आपने अपने ऑडियंस को ये तो बता दिया कि आपका क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया था, बट कैन यू ऑल्सो इनलाइटन देम अबाउट व्हाट इज डार्क वेव? ओके, डार्क वेव इज अ सीरीज ऑफ टूर्नामेंट जो कि हर मंथ हुआ करेगा टूर्नामेंट, और ये एक रेगुलर फॉर्मेट है जिसके अंदर ओपन कोई भी आके पार्टिसिपेट कर सकता है, और लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जैसे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं जाके. सोशल मीडिया का लिंक दिया गया टीम एशिज के, वहाँ पे जाके आप बता सकते हैं कि आप इंटरेस्टेड हैं, तो आपको एक रजिस्ट्रेशन लिंक दिया जाएगा, उसके थ्रू आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं. तो सीरीज ऑफ टूर्नामेंट होगा जो हर मंथ हुआ करेगा, और सो आई थिंक गाइज इज मेड इट मच ईजियर फॉर यू. प्लीज़ क्लिक इन द डिस्क्रिप्शन लिंक बिलो, लैंड ऑन दैट लिंक एंड फाइंड आउट ऑल द मोर डिटेल्स if you also want to be part of team ashes. so arsalan, jitne log dark wave mein participate karenge wahan pe aap unki performance evaluate karoge and then they will also become part of team ashes. the scene ye hai ki jo dark wave ke andar participate karega banda, uske andar jo jo already pata lag jayega kaun top mein aa raha hai, kaun top 8 mein aa raha hai, jo top 8 players honge specially, lekin har tournament ke andar jo top 8 players hote hain to wahi mai lagta hai ki wo player ke andar कोई चीज़ है, स्पार्क है टॉप एट के अंदर, उससे पहले वाले ऑलरेडी निकल आते हैं बाहर चल, मतलब पहले हाँ, यू कीप फिल्टरिंग देम आउट एंड देन यू सिलेक्ट द बेस्ट टैलेंट. उसके अंदर से जो हमें लगेगा कि टॉप एट के अंदर से लाइक मैं कहूँगा कि फर्स्ट सेकंड कोई वो प्रोबेशन पे डार्क वेव के अंदर हमें बूट कैंप के अंदर आ सकते हैं, और 3-2 months के अंदर हम उन्हें देखेंगे, हम उन्हें मल्टीपल टूर्नामेंट्स खिलाएंगे, वो जाके हम उन्हें पे करेंगे सारा कुछ, उनके टूर्नामेंट की फ़ी, उनके फूड एक्सपेंसेस, एवरीथिंग, गेम एक्सपेंसेस, सारा 3 months का 2 months का सारा खुद पे करेंगे उनका. तो मुझे एक बात बताएं, क्या लड़कियाँ भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं? सिंस द टाइम आई हैव हर्ड यू आल्सो पेइंग योर प्लेयर्स, आई एम थिंकिंग कि यार ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया काम. लड़कियाँ पार्टिसिपेट कर सकती हैं, लेकिन मुझे लगता है लड़कियाँ जीतेंगी. Guys, that is sad, but let's see what happens.
आई एम रियली एक्साइटेड टू नो इफ एनी ऑफ द गर्ल्स इन पाकिस्तान वुड ऑल्सो वॉन्ट टू पार्टिसिपेट इन द टूर्नामेंट मे बी इवन इफ यू डोंट पार्टिसिपेट नाउ जस्ट लीव अस वॉट यू थिंक अबाउट इट in the comments below. I think that will give him an idea how many girls are interested in playing Tekken. So Arsalan, how excited are you? The people you've selected, I've just seen, they're super excited, they're looking forward to it. Aapka kya khayal hai? मैं उनसे भी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपने टीम को लेके. मैं बहुत ज़्यादा सीरियस भी हूँ इस चीज़ को लेके कि फाइनली लाइक अभी देखेंगे कोई गवर्नमेंट बॉडी सपोर्ट नहीं करी, दिस इज़ द मेन इशू. तो मैंने इनिशिएटिव लिया कि एटलीस्ट इस टाइम पे जब कोई कोई स्पोर्ट नहीं कर रहा इस स्पोर्ट्स को पाकिस्तान के अंदर स्पेशली टेकन का, मेरी मैं टेकन का प्लेयर हूँ इसको, तो इस वक्त मैं खुद सपोर्ट करना चाह रहा हूँ प्लेयर्स को एक प्रोसीजर के थ्रू. ये नहीं कि कोई भी आके बस डेफिनेटली प्रॉपर स्क्रूटनी प्रॉपर स्किल की एनालाइजेशन दैट वेयर एवरीबॉडी स्टैंड्स एंड देन दे गेट टू बी पार्ट ऑफ टीम एशेज. सो गाइस पढ़ना बिल्कुल छोड़ दें, अपने गेम लैपटॉप्स कंप्यूटर्स जहाँ पे भी आप गेम खेलते हैं वो निकाल लें बाहर और प्रैक्टिस करें. स्टार्ट इफ़ यू वांट टू बी पार्ट ऑफ टीम एशेज़.